अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और फिट फाट होंगे। आज मैं आपके लिए जो एक्सपेक्टोरेंट की रेसिपी लेके आई हूँ, जिनको नॉन स्टॉप कफ़िंग होती है, खांसी बहुत ज़्यादा बदतर किस्म की हो जाती है सर्दियों में, बच्चों में, बड़ों में, और जो अस्थमेटिक के पेशेंट हैं उनके लिए बहुत अच्छी रेमेडी है और आसानी से बन जाती है। आपने करना ये है, आपने एक बड़े साइज़ का प्याज ले लेना है, अच्छे से उसको इसके अंदर से ये सारा जो प्याज है उसको खाली कर लेना है। सारा नहीं निकालना, सिर्फ सेंटर वाला पोर्शन आपने इसको अच्छे से निकाल लेना है। रेसिपी बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाती है, और आपने इसको घर में ज़रूर ट्राई करना है। नेचुरल एंटीबायोटिक है, ठीक है। मेडिसिन का इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, लेकिन ये वर्क मेडिसिन की तरह ही करेगा। ये जो आपने प्याज निकाला है इसको आप कहीं पे भी यूज़ कर लेंगे। ये बिल्कुल आपने इसको दरमियान से खाली कर लेना है। इसको आप रख दें, और जो बाकी का है उसको आप किसी खाने में कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। आपने इसको वेस्ट नहीं करना। इसको आपने ले लेना। इसके बाद आपने करना ये है कि आपने ले लेना है एक लहसुन का जवा ले लेना है, ठीक है। इसको आपने अच्छा सा बारीक बारीक काट लेना है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा बारीक, कि वो जब आप इसको पानी के अंदर मिक्स करें तो वो अच्छे से हल हो जाए। इस लहसुन को आपने बहुत ही बारीक बारीक काट लेना है। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और शेयर कर दें। ये देखिए, इसको बिल्कुल आपने बारीक साइज में काट लेना है। क्वांटिटी आप इतनी लीजिएगा, थोड़ी थोड़ा फ्रेश फ्रेश बनाते रहिएगा, क्योंकि फ्रेश जितना फ्रेश होगा उतना ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा। इसको आपने बारीक बारीक अच्छे से काट लेना है। अच्छे से काट के ये देखें, जितना आप बारीक इसको काट सकते हैं उस तरह आपने इसको बारीक बारीक काट लेना है। ये देखिए, आपने इसके अंदर इसको डाल देना है सारे को बारीक बारीक काट के। लहसुन का एक ही जवा लेना है। आपको अगर ज़्यादा सूट करता है तो आपने ज़्यादा यूज़ कर लेना है। ये साइज़ पे डिपेंड करता है कि कितना बड़ा आप ऑनियन ले रहे हैं, ठीक है। फिर आपने अदरक का एक टुकड़ा ले लेना है। ये 1/2 इंच अदरक का टुकड़ा है। इसको आपने अच्छे से छील लेना है। छील के इसी तरह आपने जिस तरह लहसुन के बारीक बारीक पीसेस किए हैं, इसको भी आपने बिल्कुल बारीक बारीक जो है ना काट लेना है। बहुत इफ़ेक्टिव है, ठीक है। 12 घंटे आपने इसको फिर रखना भी है, और आपने इसको 12 घंटे के बाद ही यूज़ करना है। आपने इसको किसी ठंडी जगह पे रखना है, ताकि ये जो है ना अच्छे से इसका जो इफ़ेक्ट है ना वो सारा अच्छे से एक दूसरे में मिल जाए। ये देखिए, इसको आपने बिल्कुल बारीक बारीक, बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेना है। अदरक के वैसे ही बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ये एंटीबायोटिक है, एंटीसेप्टिक है, बहुत ज़्यादा इसके जो है ना फ़ायदे हैं। कुछ लोग चाय में डाल के पी रहे हैं, कुछ लोग ऐसे निहार मुँह खा रहे हैं, मोटापा कम करने के लिए खा रहे हैं, शुगर को कंट्रोल करने के लिए खा रहे हैं। बहुत ज़्यादा इसके बेनिफिट हैं। बस आपने इसको हर वीक ट्राई करना है, ठीक है। और इसके कमेंट आपने मुझे बताना है कि आपसे को इससे फ़ायदा हुआ या नहीं। बहुत स्ट्रॉन्ग है, इंस्टेंट कफ का आराम आता है, और जिन लोगों को अस्थमैटिक जो पेशेंट है उनके लिए तो ये बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये देखें, ये इसको बारीक बारीक काट के आपने इसको भी इसके अंदर ऐड कर देना है। अच्छे से साफ़ करिएगा ताकि कोई भी ना नीचे ना रह जाए। अब जो तीसरी चीज़ आपने इसके अंदर ऐड करनी है वो है हनी। हनी आप किसी भी तरह का ले सकते हैं। मैंने ये बाज़ार से
मंगवाया था। ये यंग्स वालों का हनी है और ये भी काफ़ी इफ़ेक्टिव है। हनी के भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। आप इसके अंदर जितनी क्वांटिटी आप यूज़ करना चाहें, आपने उसको इस उतना यूज़ कर लेना आपने। अभी इसके अंदर मैंने 2 से 3 चम्मच ऐड कर लिए हैं हनी के। आपने अब इसको इसके अंदर अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। इसको मिक्स करके आपने इसको 12 घंटे के लिए ओवरनाइट स्टे देना। आपने इसको किसी ठंडी जगह पे, जो नमी वाली जगह हो, वहाँ पे ओवरनाइट आपने रखना है इसको। इसके ऊपर बंद करके आपने इसके रख देना है। ओवरनाइट स्टे देने के बाद मॉर्निंग में आपने इसे निहार मुँह पानी के साथ, या तो आप इसके चंक्स को ऐसे ही चबा लें या पानी के अंदर इसको मिक्स कर लें अच्छे से। चले जी, रेसिपी कंप्लीट हो गई है। खुश रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और शेयर कर दें और बेल आइकन